2009 ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਆ ਉਹਨੇ ਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਮਹਾਰਾਜ ਨੂੰ ਜੀਵਤ ਗੁਰੂ ਦਾ ਲੀਵਿੰਗ ਗੁਰੂ ਦਾ ਦਰਜਾ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਵੀ ਉਹ ਜੀਵਤ ਆ। ਫਿਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਡੀਆਂ ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਨੇ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਕਮੇਟੀ ਆ ਜਾਂ ਹੋਰ ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਨੇ ਉਹ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਇਹ ਕਹਿੰਦੀਆਂ ਵੀ 302 ਦਾ ਪਰਚਾ ਦਰਜ ਹੋਵੇ, ਬੇਅਦਬੀ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਅੱਗ ਲਾ ਕੇ ਸਾੜਿਆ ਜਾਂਦਾ, ਫਿਰ ਉਹਦੇ 302 ਕਿਵੇਂ ਨਹੀਂ ਬਣਦੀ? ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਲਵਾਉਂਦੇ 302? ਕਿਹਦੇ 'ਚ ਘਾਟ ਆ? ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਘਾਟ ਆ। ਜਿੱਥੇ ਜੀਵਤ ਗੁਰੂ ਦਾ ਦਰਜਾ ਦਿੱਤਾ ਉੱਥੇ ਇਹ ਵੀ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਜੇ ਕਿਸੇ ਦੇ ਘਰ ਉੱਤੇ ਹਮਲਾ ਹੁੰਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਘਰ ਦਾ ਮੋਢੀ ਆ, ਉਹ ਕਾਨੂੰਨ ਹੱਥ 'ਚ ਲੈ ਸਕਦਾ, ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣ ਵਾਸਤੇ, ਆਪਦੀ ਜਾਨ ਬਚਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਕਾਨੂੰਨ ਹੱਥ 'ਚ ਲੈ ਸਕਦਾ, ਕੁਛ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਕਿਹੜਾ ਕਿਸੇ ਦੇ ਘਰ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ? ਅਤੇ ਹੁਣ ਤੱਕ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਜਿਹੜੇ ਸਾਹਮਣੇ ਲਿਆਉਂਦੇ, ਜਿਹੜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਲੋਕ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮਾਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀਗਾ, ਝਟਕਾ ਦਿਓ ਬੱਕਰੇ ਵਾਂਗੂ, ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਹਾਂ, ਫਿਰ ਹੀ ਇਹ ਲੋਟ ਆਉਣਗੇ, ਐਵੇਂ ਨਹੀਂ ਲੋਟ ਆਉਣੇ ਇਹ। ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਘਰ ਮਾਰਨ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੇ, ਜੇ ਸਾਡੇ ਘਰ ਕੋਈ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਆਊਗਾ ਉਹਨੂੰ ਐਂ ਬੱਕਰੇ ਵਾਂਗੂ ਟੰਗਾਂਗੇ, ਜਾਂ ਤਾਂ ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਇੱਥੋਂ ਵੱਖਰਾ ਕੱਢ ਦਿਉ, ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਆਪਦਾ ਵੱਖਰਾ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਦਿਉ। ਫਿਰ ਕਹਿੰਦੇ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਦੀ ਮੰਗ ਕਰਦੇ, ਖਾਲਸਾ ਰਾਜ ਦੇ ਦਿਉ ਸਾਨੂੰ, ਤਾਂ ਹੁਣ ਆਹੀ ਤਲਵਾਰਾਂ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦਾ ਹਰੇਕ ਨੂੰ ਸ਼ਸਤਰਧਾਰੀ ਹੋਵੋ, ਖਾਲਸਾ ਸੋ ਜੋ, ਸ਼ਸਤਰ ਕੋ ਧਾਰੇ, ਖਾਲਸਾ ਸੋ ਜੋ, ਦੁਸ਼ਟ ਕੋ ਮਾਰੇ। ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਪੂਰੇ ਵਰਲਡ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਅੱਤਵਾਦੀ ਵੱਖਵਾਦੀ ਪੇਸ਼ ਹੋਵਾਂਗੇ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਸਰਕਾਰ ਦੀਆਂ ਨੀਤੀਆਂ, ਫਿਰ ਅਜਿਹੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ? ਚਲ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਅੱਤਵਾਦੀ ਚੰਗੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਅੱਤਵਾਦੀ ਠੀਕ ਹਾਂ, ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਸਾਡੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਝਟ ਆਊਗਾ ਕਿ ਸੋਧਣਾ, ਫਿਰ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਅੱਤਵਾਦੀ ਠੀਕ ਹਾਂ। ਕਿਹਦੇ 'ਤੇ ਪੰਥ ਕਿਤੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕਰੇਗਾ? ਜੇ ਪੰਥ ਨੂੰ ਕੋਈ ਆਸ, ਸਾਡੇ ਲੀਡਰਾਂ ਨੇ ਸਾਥ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਅਤੇ ਸਾਡੀਆਂ ਸੰਪਰਦਾਵਾਂ ਹੀ ਪਿੱਛੇ ਹਟ ਗਈ ਹੈ, ਉਹ ਬੋਲਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਬਾਰੇ ਵੀ, ਪੰਥ ਦੱਸੋ ਕਿਤੇ ਆਸ ਕਰੂਗਾ? ਟੀ84 ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੋ, ਮੈਂ ਰਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਸਵਰਾਲ। ਲੰਬੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਸਾਹਿਬ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੀਆਂ ਅਣਸੁਖਾਵੀਆਂ ਬੇਅਦਬੀ ਦੀਆਂ ਘਟਨਾਵਾਂ ਵਾਪਰਦੀਆਂ ਨੇ, ਕੀ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਘਟਨਾਵਾਂ ਵਾਪਰਦੀਆਂ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਿੱਖ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ ਹਿਰਦਾ ਵਲੂੰਦਰਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਕੀ ਇਹ ਗਿਣੀ ਮਿੱਥੀ ਸਾਜਿਸ਼ ਹੈ, ਕੋਈ ਏਜੰਸੀ ਨੇ ਅਪੁਆਇੰਟ ਕੀਤੇ ਨੇ ਉਹ ਬੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਲਗਾਤਾਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਘਟਨਾਵਾਂ ਨੂੰ ਅੰਜਾਮ ਦਿੰਦੇ ਨੇ? ਚਮਕੌਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਪਾਵਨ ਪਵਿੱਤਰ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਮੌਜੂਦ ਹਾਂ, ਸ਼ਹੀਦੀ ਜੂੜ ਮੇਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਾਬਾ ਰਾਜਾ ਰਾਜ ਸਿੰਘ ਜੀ ਵੀ ਪੁੱਜੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਮੁੱਚਾ ਇਸ ਘਟਨਾ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਪੱਖ ਜਾਣਾਂਗੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਉੱਪਰ ਵੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਦੋ ਪੱਖ ਬਣਦੇ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੇ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਇਹਨਾਂ ਘਟਨਾਵਾਂ ਦਾ ਵਿਰੋਧ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਦੋਸ਼ੀ ਸਿੱਖ ਸੰਗਤ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹਨਾਂ ਦਾ ਕਤਲ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵਿਰੋਧ ਕਰਦੇ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੇ ਹੈ। ਬਾਬਾ ਜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ। ਬਾਬਾ ਜੀ ਸਵਾਗਤ ਹੈ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਬਾਬਾ ਜੀ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਵਾਲ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੀਆਂ ਬੇਅਦਬੀਆਂ ਲੰਬੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਵਾਪਰਦੀਆਂ ਨੇ, ਬੜੀ ਇੱਕ ਚਿੰਤਾਜਨਕ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੋਸ਼ੀਆਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਚੱਲ ਪਾਉਂਦਾ, ਉਹ ਪਿਛਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਵੀ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਪਾਵਨ ਸਥਾਨ, ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਤਖ਼ਤ ਸ੍ਰੀ ਕੇਸਗੜ੍ਹ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਪਾਵਨ ਸਥਾਨ 'ਤੇ ਵਿਗੜਾ, ਫਿਰ ਵੀ ਫੜਿਆ ਜਾਂਦਾ, ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਕੋਲ ਚਲਾ ਜਾਂਦਾ, ਪਰ ਉਹਦੀ ਤਹਿ ਤੱਕ ਹੀ ਰਾਜਨੀਤੀ ਤੱਕ ਪੁੱਜਿਆ ਜਾਂਦਾ। ਸੋਚੇ ਘਟਨਾਕ੍ਰਮ ਨੂੰ ਕਿਸ ਨਜ਼ਰੀਏ ਤੋਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ? ਚਾਹੇ ਉਹ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਜਾਂ ਚਾਹੇ ਬਾਈਬਲ ਆ, ਰਮਾਇਣ ਆ, ਕੁਰਾਨ ਆ, ਕੋਈ ਵੀ ਗੀਤਾ, ਕੋਈ ਵੀ ਗ੍ਰੰਥ ਆ, ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਕਰਦਾ ਉਹਨੂੰ ਸਖ਼ਤ ਸਜ਼ਾ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਨਾਲੇ 2009 ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਆ ਉਹਨੇ ਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਮਹਾਰਾਜ ਨੂੰ ਜੀਵਤ ਗੁਰੂ ਦਾ ਲੀਵਿੰਗ ਗੁਰੂ ਦਾ ਦਰਜਾ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਵੀ ਉਹ ਜੀਵਤ ਆ। ਫਿਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਡੀਆਂ ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਨੇ, ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਕਮੇਟੀ ਆ ਜਾਂ ਹੋਰ ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਨੇ, ਉਹ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਇਹ ਕਹਿੰਦੀਆਂ ਵੀ 302 ਦਾ ਪਰਚਾ ਦਰਜ ਹੋਵੇ? ਜਦੋਂ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਨੇ ਜੀਵਤ ਗੁਰੂ ਦਾ ਦਰਜਾ ਦਿੱਤਾ, ਫਿਰ ਉਸ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਨਾਲੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੋਲਿਆ ਜਾਂਦਾ, ਬੇਅਦਬੀ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਅੱਗ ਲਾ ਕੇ ਸਾੜਿਆ ਜਾਂਦਾ, ਫਿਰ ਉਹਦੇ 302 ਕਿਵੇਂ ਨਹੀਂ ਬਣਦੀ? ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਲਵਾਉਂਦੇ 302? ਕਿਹਦੇ 'ਚ ਘਾਟ ਆ? ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਘਾਟ ਆ। 302 ਦਾ ਪਰਚਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਉਸ ਬੰਦੇ 'ਤੇ, ਇਹ ਵੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ। 295 ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਤਾਰਾ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ 2-3 ਮਹੀਨਿਆਂ ਬਾਅਦ ਜਨਮਾਨਤ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਵਿਦੋਸ਼ੀ ਸਾਡੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੜਕਦਾ ਫਿਰਦਾ। ਬੁੱਧੀ ਜੀਵਨ ਦਾ ਸਵਾਲ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਸਾਡੇ ਉੱਪਰ ਕੋਈ ਹਮਲਾ ਕਰਦਾ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਹਮਲੇ ਦਾ ਜਵਾਬ ਹਮਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਇੱਥੇ ਸਾਡੇ ਪੈਗੰਬਰ ਜਾਗਤ ਜੋਤ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਉੱਪਰ ਹਮਲਾ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਬਿਰਵੀ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਪਰ ਕਪੂਰਥਲੇ ਦੇ ਨੇੜਲੇ ਪਿੰਡ ਦੀ ਜੇ ਘਟਨਾ ਦੀ ਗੱਲ ਆਈਏ ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਦੋਸ਼ੀਆਂ ਨੂੰ ਸੋਧਣ ਵਾਲੇ ਨੇ ਜਾਂ ਗ੍ਰੰਥੀ ਸਿੰਘ ਜਿਹੜੇ ਉਸ ਵੇਲੇ ਸਿੱਖ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਕੌਲ ਦਿੰਦੇ ਆ,
उन्होंने उपर पुलिस धरावान ला के परचा दर्ज कर लिया जाता है। उन्होंने गिरफ्तारी की अरैसट पाने वास्ते जिहड़ा सी वख वख तरीकों के नाल पुलिस वालों कानूनी कार्रवाई की जा रही है। इतों तक भी जेडे डी एस पी ने उन्होंने वालों कहा जा रहा है कि इन्होंने साडे हुक्म की उलंघना की, असी इन्हों रोकया फिर उन्होंने वास्ते कोई इस तरह की कानूनी कार्रवाई बनती है? जे कानूनी कार्रवाई पुलिस करती है तो की सिख संगत उन्हों का साथ देगी? फिर देखो ये जिहड़ा मैटर आ गुरु साहब की बेअदबी, असी कहड़ा किसी के घर जाने पहलों दसो। फिर सुप्रीम कोर्ट का आर्डर आ, ये भी कहा सुप्रीम कोर्ट ने जिते जीवित गुरु का दर्जे दिता उत्थे ये भी सुप्रीम कोर्ट ने कहा भी जे किसी के घर उत्ते हमला होंदा जिहड़ा घर का मोढ़ी आ वो कानून हाथ च लै सकदा, परिवार को बचाने वास्ते अपनी जान बचाने वास्ते कानून हाथ च लै सकदा, कुछ भी कर सकता। फिर असी कहड़ा किसी के घर जाने, किसी के घर तो नहीं जाते असं मारन वास्ते। साढ़े जो कोई चल के आता फिर उन्होंने फिर सोधना कि जो गुरु साढ़े गुरु की कोई बेअदबी करेगा जहाँ मतलब जिम्मे एस एस पी ने कहा उन्हें कहड़ा बेअदबी करती। मैं उन्होंने एस एस पी कहना चाहना भी जे तू उदो समझदा जो महाराज स्वरूप में पाड़ के छड़ दिता लातं हाथ ले छड़ा कोठे तो फिर तू समझदा ये कितने गल जाती है? कद कहना वो चोरी करना आया से मैंने दसन भी वो एस एस पी दसे भी कि पहला मीटिंग करी से उन्हें बंद ने मैं चोरी कर चलिया उसे जदों थले हाल के गुरु साहब तह ने तह की करन चढ़िया जे चोरी करना जो मुड़ जाता थले देख के वो गुरु साहब की बेअदबी की मनसा नाल ही आया सीगा तह गया उपर नहीं उन्होंने श्री कुदरती ग्रंथ सिंह का बयान सुनने कहा भी लाइट चल गई आ जब तो कोई हाथ बज गया लाइट नेरा हो गया वो जा थले आ गया उन्हें निशान साहब का बेअदबी की आया तो बेअदबी की मनसा नाल चोरी करन तह की लैन गया वो मुड़ सकता सी दस सकता तो फिर बोलिया क्यों नहीं बोलता मैं चोरी करना आया की फिर जेडे सरकार दे नुमाइंदे ने जेडे पुलिस पुलिस अधिकारी है कि वो भी फिर दोषियों नूं बचाउण दी कोशिश कर रहे? हाँ सारे पास जो सिंह बसाया जांदा फिर हुण तक जिन्ने रंगे हाथी फड़े ने फिर इन्होंने क्यों क्या मैंटल कह के छड्डे जांदा ते जेड़ा बाइबल कांड होया उहदे विच पुलिस वाले दोषी ने गोलियां किहने चलाईआं ने पहलां तां मैनूं आ दसो वी अणपछाती पुलिस दस्स रहे ने अणपछाती पुलिस होई आ कदे अणपछाती इह बै जेड़ा बरगाड़ी दा मोर्चा लग्गिआ उह सारे नौं कढ के मूहरे लिआ ते उसने सारे पुलिस वालों के किड़ा सी एस एस पी किड़ा सी डी एस पी किड़ा थानेदार किड़ा सी गोल चलाने वाला किन्हें आर्डर किए तो फिर दोषी कौन किते ना किते देखो सानू सोचना चाहिए जे गुरु साहब ने सानू पावर दित्तियां ने अफसर बनाया उन्होंने इमानदारी की उन्हों का गुरु नहीं है जब मैं वो एस एस पी साहब न कहना भी वह कहना बेअदबी नहीं हुई जे वो एस एस पी के प्यो दे कोई दाढ़ी पटता हो सामने कि वह पहला वीडियो बनाऊगा भी मैं फिर थाने फिर उदू बाद कार्रवाई करूँगा मैनू वो दसे जे तो वो अणख मरी हुई फिर तो कुछ मर्जी कर ले सकता। इस करके गुरु साहब जो कोई अंदर बढ़ गया जिन्हें किर हाथ पा लिया उन्हें समझ बेअदबी करती हूँ असं ये तो नहीं कहते भी सामने साढ़े सामने बेअदबी करवा जा असी वो अग ला असी मनते जी आओ आ बिल्कुल गलत गलां ने असी यही नहीं कहते भी कोई रात को ना आवे रात को कुंडा खड़कावे एक हुण बेअदबी लगातार दो बंदे फड़े ने कल भी फड़िया परसों भी फड़िया वा उन्होंने पुछ लैन क्यों आए जे गुरुद्वारे जे गुरु घर आना आके गुरु घर का कुंडा खड़काउणा सी कहिंदा रात नूं ना वो दसण भी असीं प्रसादा सकणा असीं रात नूं रात कट्टणी आ गल तां करन थोड़ो जदों कुछ बोलदे नहीं हैगे। मैं कहना भी जिहड़ा अमृतसर साहब दे विच जिहड़ा दरबार साहब दे विच बंदा मारिया जिहड़ा बेअदबी करन सरेआम देखो उहदा सामणे ही सारे लाइव चलदा सीगा तो जिहड़ा कपूरथला ने शकल इक्को जी मिलदी आ मैनूं लगदा सौ हो सकदा सके भरा भी हो सकते ने ये जा चाचे ताए दे मुंडे भी हो सकते कितने ना कितने इन्हां दीआं तारां जरूर जुड़दियां ने घोख करन दी जरूरत आ पर पुलिस कदी भी नहीं कढ के दित्ती। मैनूं हुण दस्सो हुण तक किन्ने कि इन्हां ने गुनाहगार जिहड़े सामने लियांदे जिहड़े कहिंदे लोकां नूं नहीं मारना चाहीदा सीगा। इस करके सानूं जिहड़े अफसर ने उन्हां नूं भी ध्यान दे नाल गुरु साहब उन्हां दा भी मत्था वो भी टेकदे ने जे उ हराम खोर बनी जाते हैं तो वह बनी जाए कद उन्होंने बचाने की कोशिश करते हैं सगा तो उन्होंने पड़ताल कर असल दोषियों तक पहुँचन दसो मैनू किड़े पुलिस ने ईमानदारी तक काम किया हूँ तक करे किसी ने दसन फिर पिछला रिकॉर्ड कढ के दसन उन्होंने हरेक ही मैंटल हो गया उन्होंने गुरद्वारा ही दिसदा उन्होंने आपका प्या क्यों नहीं दिसदा उन्होंने आपका घर क्यों नहीं दिता उन्होंने मंदिर क्यों नहीं दिता उन्होंने होर कोई चीज़ क्यों नहीं दी हूँ गुरुद्वारे दिसदा पागल बिल्कुल यह षडयंत्र आ साजिश के तहत एक सानू उकसाया जा रहा पर मैं हुण लोगों को कहना चाहना भी कोई बंदा बच के नहीं जाना चाहिए
चटका दो बकरे वांगू असीं तुहाडे नाल आ। फिर ये लोट आउणगे, ऐ नहीं लोट आउणे, ये असीं किसी के घर मारन नहीं जांदे। जे साडे घर कोई चढ़ के आऊगा उहनूं ऐ बकरे वांगू टंगांगे। दूसरा नंबर, जिहड़े बेअदबी करदे ने, जे सानूं मास्टरमाइंड दा पता लग गया ना, सने बच्चे मारांगे उहदे। हजे तक पता नहीं लग्या मास्टरमाइंड किहड़ा वा, कोई होवे। ये गुरु साहब जी निहंग सिंह ने देखो हुण जा गया, खालसा पंथ मरिया नहीं हैगा। कोई गल नहीं, जे दो चार साल मैं जिन्हां ने सोधे लाउंदे आ सिंह, मैं उहनां नूं बेनती करदा हथ मन के भज्जो ना, अरैसट हो जाओ। बाबा नारायण सिंह होया अरैसट, भगवंत सिंह होया, गोविंद प्रीत होया, जिहड़ा सरबजीत सिंह भाऊ, उहनां नूं असीं हार पा के उत्थे अरैसट कराया सिंघू बार्डर ते, अरैसट हो जाओ, कोई गल नहीं। दूजा कोई नजायज़ व्यक्ति जिहड़ा नजायज़ बंदा ना कुट्टिया जावे ना मारिया जावे। फिर पुलिस वालों नूं भी बेनती आ, जे किसी सिंह ने सौदा लाता फिर वो परिवार को क्यों तुम ऐसी तैसी कराने, उन्होंने क्यों तंग करते हो जाके। वो बंदा जो पेश हो गया, बस मक मुकी गल, वो कोई निजी दुश्मनी से, कोई पलाट का रौला हो, कोई पैसों का रौला हो, होर कोई हो, फिर तो हैगी। वो गुरु साहब से हमला करना जज्बाती बहुत कुछ हो जाता। जो साढ़े हुण करिए कि असीं जाइए कित्थे, जां तां फिर सानूं इत्थों वखरा कढ़ दो, सानूं कोई आपदा वखरा देश दे दो। फिर कहिंदे खालसा दी मंग करदे, खालसा राज दे दो सानूं। तां हुण आही तलवारां, मैं तां कहिंदा हरेक नूं शस्त्रधारी होवो, खालसा सो जो शस्त्र को धारे, खालसा सो जो दुष्ट को मारे। उही खालसा जिहड़ा दुष्ट नूं मारदा शस्त्र धारदा। बाबा जी बहुत वड्डी स्टेटमेंट आ। दूजे पासे जे असीं जिहड़ा अपग्रेड प्रचारक लाणा साडा, जिहनूं परमेश्वर दवाला रणजीत सिंह ढंडरियां वाला, वह कहिंदा कि जे असीं इस तरह कानून अपने हत्थ दे विच लैंदे आ तां सरकार दी नज़र दे विच, पूरे वर्ल्ड दी नज़र दे विच असीं अत्तवादी वक्खवादी पेश होवांगे, जिस तरह दीआं सरकार दीआं नीतियां। फिर अजिहे लोकां नूं किवें जवाब दित्ता जा सकदा? फिर असीं तां अत्तवादी चंगे हाँ, असीं तां अत्तवादी ठीक हाँ। ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਸਾਡੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਝਟ ਆਊਗਾ ਕਿ ਸੋਧਣਾ, ਫਿਰ ਤਾਂ ਅੱਤਵਾਦੀ ਠੀਕ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਅੱਤਵਾਦੀ ਵੀ ਠੀਕ ਹਾਂ। ਫਿਰ ਅੱਤਵਾਦੀਆਂ ਨੂੰ ਹੁਣ ਕਿਉਂ ਇਨਸਾਫ ਦਿੱਤਾ? ਜੇ ਅਸੀਂ ਅੱਤਵਾਦੀ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਸੱਤਵਾਦੀ ਹਾਂ, ਕੋਈ ਅੱਤਵਾਦੀ ਨਹੀਂ। ਅੱਤਵਾਦੀ ਤਾਂ ਉਹ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਅੱਤ ਚੱਕ ਰੱਖੀ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਜਿੱਥੇ ਜੀ ਕਰਦਾ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਬੇਅਦਬੀ ਕਰਦਾ, ਉਹ ਅੱਤਵਾਦੀ ਨੇ। ਅਸੀਂ ਸੱਤਵਾਦੀ ਹਾਂ, ਸੱਤ ਦਾ ਪ੍ਰਚਾਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਸੱਤਵਾਦੀ ਖਾਲਸਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸੱਚ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦਾ, ਕੋਈ ਅਸੀਂ ਅੱਤਵਾਦੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ। ਜਿਹੜਾ ਢੱਡੀਆਂ ਢੁੱਡੀਆਂ ਵਾਲਿਆਂ ਮਲੰਗ ਜਾ ਉਤਰਿਆ ਫਿਰਦਾ ਨਾ, ਇਹਦੇ ਕੱਖ ਨਹੀਂ ਪੱਲੇ ਹੈਗਾ, ਇਹਦੇ ਤਿਲਾਂ 'ਚ ਤੇਲ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਗੱਲਾਂ ਜਿੰਨੀਆਂ ਮਰਜ਼ੀ ਬਣਾ ਲਏ, ਮੈਂ ਜਾਣਦਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹੀ ਰਿਹਾ ਉਹ, ਮੈਂ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਜਾਣਦਾ, ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਪਾਣੀ 'ਚ ਆ ਉਹ, ਇਕੱਠੇ ਹੀ ਤੁਰਿਆ ਉੱਥੇ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੁਆਰ, ਮੈਂ ਸਾਰਾ ਉੱਥੇ ਛੱਡ ਕੇ ਆਇਆ ਉਹਨੂੰ, ਉਹ ਢੱਕਿਆ ਰਿਹਾ ਉਹਨੂੰ, ਕਹਿ ਗੱਲਾਂ ਨਾ ਬਹੁਤੀਆਂ ਮਾਰ, ਚਾਰ ਪੰਜ ਰੱਖ ਕੇ ਉੱਥੇ ਬਾਡੀਗਾਰਡ, ਗੱਲਾਂ ਅੰਦਰ ਵੜ ਕੇ ਸਟੇਟਮੈਂਟਾਂ ਦਿੰਦਾ, ਆਹ ਮੈਦਾਨ 'ਚ ਅਸੀਂ ਬੈਠੇ ਹਾਂ। ਇਹਦੇ ਇਹਦੇ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੁਆਰ ਨਹੀਂ, ਇੱਥੇ ਢੱਡਰੀਆਂ ਪਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਦੀ ਅੱਗ ਲੱਗ ਗਈ ਸੀ, ਉੱਥੇ ਮਹਾਰਾਜ ਸਰੂਪ ਜਿਹੜੇ ਸੀਗੇ ਉਹ ਸੜ ਕੇ ਸੁਆਹ ਹੋ ਗਏ ਸੀਗੇ। ਕਦੇ ਉਹਨੂੰ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਇਹ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਗੌਰਮੈਂਟ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਕਿਹਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਗੌਰਮੈਂਟ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਏਜੰਸੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਪੁਆਇੰਟ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਜਾਂ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਕੋਈ ਜਿਹੜੀ ਅਣਗਹਿਲੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਜਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਨਸਾਫ ਨਾ ਦੇਣਾ, ਉਹਦੇ ਵਿਰੁੱਧ ਨਹੀਂ ਬੋਲਦੇ। ਪਰ ਜਦੋਂ ਸਿੱਖ ਕੋਈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕਦਮ ਉਠਾਉਂਦੇ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਉਹਦੇ ਵਿਰੁੱਧ ਜਲਦੀ ਦੇ ਨਾਲ ਬੋਲ ਕੇ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਦੇ ਦਿੰਦੇ। ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਤਾਂ ਏਜੰਸੀਆਂ ਦਾ ਖਰੀਦੇ ਹੋਏ ਬੰਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਤਾਂ ਕੱਖ ਨਹੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪੱਲੇ ਦਲੇ ਹੈਗਾ। ਸਿੱਖੀ ਦਾ ਪ੍ਰਚਾਰ ਕਰ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ। ਹੁਣ ਇੱਕ ਬੀਬੀ ਆਈ ਆ, ਉਹਦਾ ਨੰਗੇਜ ਪਣੇ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨੇ ਵਰਲਡ ਦਾ ਰਿਕਾਰਡ ਕਾਇਮ ਕਰਿਆ, ਉਹਦੀਆਂ ਸਿਫਤਾਂ ਗਾਈ ਜਾਂਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਸ਼ਰਮ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ? ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਦਮਾਲੇ ਬੰਨ ਕੇ ਰੱਖਦੇ ਨੇ ਬੀਬੀਆਂ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਦੇ ਬੋਲਿਆ ਉਹਨੇ? ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਬੇਤੁਕੀਆਂ ਜਿਹੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨੀਆਂ ਉਹਨੂੰ ਸ਼ੋਭਾ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੀਆਂ। ਗੁਰਸਿੱਖ ਵਾਲੇ ਕੰਮ ਕਰੇ, ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਰਸ ਭਿੰਨਾ ਕੀਰਤਨ ਉਹ ਕਰੇ, ਬੇਤੁਕੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕੀ ਕਰਦਾ? ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੇ ਵੀ ਉਹਨੇ ਫਿਰ ਉਦੋਂ ਦਾ ਸਾਥੋਂ ਸਬੂਤ ਮੰਗਦਾ ਤੇ ਵੀ ਉੱਥੇ ਸਿੰਘੂ ਬਾਰਡਰ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਸਬੂਤ ਦੇ ਵੀ ਦਿੱਤੇ ਸੀ ਅਸੀਂ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਹੁਣ ਕਿਵੇਂ ਕਹਿੰਦਾ? ਜਿਹੜਾ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਸਾਰੇ ਲੈਵ ਚੱਲਦੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨੇ ਛਾਲ ਮਾਰੀ ਆ, ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਦਿਖਾਇਆ, ਹੁਣ ਇਦੋਂ ਵੱਡਾ ਹੋਰ ਸਬੂਤ ਕੀ ਭਾਲਦਾ ਉਹ? ਹੁਣ ਹੋਰ ਕੀ ਕਰੀਏ? ਫਿਰ ਮੈਂ ਢੱਡੀ ਵਾਲੇ ਪੁੱਛਦਾ ਵੀ ਤੇਰੇ ਪਿਓ ਦੀ ਤੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕੋਈ ਦਾੜੀ ਪੱਟੇ ਫਿਰ ਤੂੰ ਕੀ ਕਰੇਗਾ? ਫਿਰ ਤੂੰ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਵੇਂਗਾ ਉਹਦੀ? ਮੈਂ ਫਿਰ ਥਾਣੇ 'ਚ ਪੇਸ਼ ਕਰੂੰਗਾ, ਫਿਰ ਕਰਾਂਗੇ ਕਾਰਵਾਈ। ਅਤੇ ਜੇ ਸਿੱਖੀ ਦੇ ਭੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੁਕੇ ਹੋਏ ਅਜਿਹੇ ਲੋਕ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਦੇਣਗੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਸਿੱਖ ਧਰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਮੈਸੇਜ ਆ ਸਕਦਾ ਹੈ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ? ਦੁਨੀਆ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੋਚ ਸਕਦੀ ਹੈ ਸਿੱਖ ਧਰਮ ਬਾਰੇ? ਇਹ ਤਾਂ ਜੇ ਸਿੱਖ ਹੁਣ ਫਿਰ ਹੀ ਆ, ਕਦੇ ਸਾਨੂੰ ਅੱਤਵਾਦੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਅੱਤਵਾਦੀ ਠੀਕ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਤਾਲਿਬਾਨੀ ਠੀਕ ਹਾਂ। ਜਦੋਂ ਮੱਸਾ ਰੰਗੜ ਮਾਰਿਆ ਸੀਗਾ ਉਦੋਂ ਸਿਰ ਵੱਢ ਕੇ ਸਿੰਘ ਲੈ ਗਏ, ਅਤੇ ਉਹ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਖੁਦੋ ਖੁੰਡ ਖੇਡਿਆ ਸੀ ਰਾਜਸਥਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਪਤਾ? ਜਦੋਂ ਵਜੀਦਾ ਖਾਨ ਮਾਰਿਆ ਉਦੋਂ ਉਹ ਸੁਹਾਗੇ ਮਗਰ ਪਾ ਕੇ ਘੜੀਸਿਆ ਗਿਆ ਸੀਗਾ। ਅਸੀਂ ਦੇਖੋ ਜਦੋਂ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਆ ਸਾਡੇ ਉੱਤੇ ਆਰਾ ਚੱਲ ਜੇ, ਅਤੇ ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਦਿਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਬਾਲਿਆ ਜਾਵੇ,
चाहे साडा बंद बंद कटिया जाए चाहे सानू रूम दे विच लपेट के छाड़िया जाए तां वी असीं जप जी साहब का पाठ करते हाँ। जो साडा प्रचंड आ जाए ना रूह आ जाए सानू फिर जो देखिया भी पतीला नहीं हुंदा पानी वाला जो उबाला मारदा सब ढक्कण टुकड़ सब कुछ चाके खिलार दिंदा खालसा ये खालसा पचांगा सप दी न्याई आ कुंडलिया सप वीर खालसा अजे नहीं मरिया ये जिउंदा है जदों फकारा मारदा ना खालसा फिर जिहड़े चंगा वधिया सप होवे उह खड़े हुए दरख्त हरे नूं सुआह करके रख दिंदा ये खालसे का जोश है असीं कुछ नहीं कहिंदे किसे नूं असीं शांति दे पुजारी आ पर जे साडे कोई गुरु दी इष्ट दी बेअदबी करूँ असीं बिल्कुल नहीं बख्शांगे मैं संगतां नूं कहना चाहुंदा सच्चाधारी होवो तैयार प्रत्यार होवो कोई भी दुष्ट जिउंदा नहीं बचना चाहीदा ते जिहड़ी कमेटी आ गुरद्वारे प्रबंधक कमेटी आ उह वी कन्न खोल के सुण लैण जे किसी गुरु घर दे विच बेअदबी हो गई बेअदबी करके कोई बंदा चलिया गया फिर असीं कमेटी नूं नहीं बख्शणा उहदी जिम्मेदार उह होगी गुरु घरां दे विच पहरेदार रखो ग्रंथी सिंह नहीं ग्रंथी सिंह दी ड्यूटी है बाणी पढ़नी फर्ज ग्रंथी सिंह दा वी बणदा हुण आ जिहड़ा ग्रंथ सिंह ने फड़िया जिहड़ा व्यक्ति फड़े इस करके जिहड़ी कमेटियां ने गुरद्वारें दीआं उह आपदा सुचेत हो जाण दिन प्रति दिन इन्हां ने बहुत वड्डा जाल बसा लिया इस करके सानू सुचेत होना चाहीदा पहरे रखने चाहीदे ने जे निहंग सिंघां ने उत्थे बोलिया सी तां ही अज सुचेत ने तां ही फड़े जांदे ने होए नहीं कोई बेअदबी पहले ही फड़ लैंदे ने इस करके संगत जी बेनती है गुरु घरां दे विच पहरेदार कायम कर दो शस्त्रधारी होवो हरेक पिंड दे विच निहंग सिंघ ने उहनां दा पहरा ला दो उहनां नूं खर्चा पाणी दे दो सारिआं कोले वरसिंग डासे ने जिस तों नहीं कुछ हुंदा बाबा जी एक लोगों का बहुत वड्डा सवाल है कि धर्म के मसलों को लैके धर्म के हितों वास्ते तुसी ही जां बाबा कुलविंदर सिंह जी जां तुसी इस तरह के फैसले कर दिओ सिखी के हित में नितर दिओ पर सिख धर्म के बहुत वड्डियां वड्डियां जथेबंदियां जिहड़े अपने आप को बहुत पंथक कहाउंदे ने वो क्यों नहीं इस मसले को लैके बोलते फिर जे हुण किसी की जमीर मर जाए उहनूं की कहीए असीं जे कोई विक जाए असीं विकियाऊ माल नहीं हैगे ना सानूं कोई खरीद सकदा ना असीं डरदे आ असीं की फिर मन्नीए फिर उहनां दा गुरु ग्रंथ साहिब नहीं है जे उन्हां दा गुरु ग्रंथ साहिब नाल प्यार हुंदा फिर कितें आउंदे ना किसे पासे कोई कारवाई करदे 328 सरूप श्रोमणी कमेटी ने गुम करते उहदे बारे कोई बोलिया बरगाड़ी मोर्चा चलदा रहा उत्थे कोई आया आ हुण किन्ना कुछ होया इन्हां ने की करता कित्थे इन्हां दे रस्से गल च पा लैणे चाहीदे ने मैं कहिंदा संगत सानूं पावर देवे 24 घंटिआं दे विच सारिआं नूं अग ला के फूक दांगे जिहड़े दुष्ट ने पावर देवे सानूं संगत हुण जे सरकारियां दे मगर तुरे फिरना देख लवे संगत इस करके असीं संगत दा संजोग चाहुंदे आ असीं बाबा बंदा सिंह बहादुर वाला राज कायम करना चाहुंदे संगत साडा साथ देवे संगत नूं साथ देना चाहीदा साडा गुरु आ इष्ट आ जिहड़ा कोई गुरु दे बेअदबी करूगा उहनूं इसे तरह सोधिया जाऊगा ना डरो सोधो कुछ नहीं हुंदा घर वास्ते भी आपां 2-4 साल कट्टी आउंदे कोई डरन दी लोड़ नहीं फिर ही ठल पैणी आ जिहड़ी गौरमेंट आ उह वी सुचेत होवे चाहे मुख्यमंत्री आ चाहे प्रधानमंत्री आ चाहे SSP आ चाहे DSP आ चाहे अकाल तख्त दा जथेदार आ श्रोमणी कमेटी दा चाहे प्रधान आ सारिआं नूं अपने अहुदे ते बैठ के इमानदारी नाल कम करना चाहीदा उह जिहड़ा कुछ सानूं पावरां बख्शियां ने गुरु ने बख्शियां ने इह खोह वी लैंदा हुंदा इस करके गवा दा जदों मर्जी लईए इज्जत बनाउणी बहुत औखी आ तुसीं इमानदारी नाल कम करो गुरु साहब जिहड़ा न्याय दिओ जिहड़े लोग कहिंदे ने उह करो कम मैं चन्नी साहब नूं तुहाडे चैनल राहीं अपील कर दिंदा कि जिहड़ा सिख पंथ दा मसला 328 सरूपां दा उहनूं हल करे जिहड़े दोषी ने श्रोमणी कमेटी दे उहनां उत्ते परचे दर्ज करन दा हुक्म देवे तां कि जिहड़े साडे हिरदे मचदे ने उह ठंडे होण इस करके सारियां संगतां आप ही हुण सोच लैण कौण सरकारी आ कौण पंथक आ ते इन्हां संगतां ने सोचणा जिन्ना कि साडा फर्ज असीं निभाई जांदे आ मरदे दम तक निभावांगे ना कदे विकणा ना कदे झुकणा बाकी समां दसो गुरू साहिब कृपा करन साडे उत्ते सारी संगत उत्ते कि अगों ते कोई इहो जी घटना ना वापरे असीं तां इही बेनती करांगे सतगुरां बाबा राजा राज सिंह दे नाल गलबात कीती है साडे नाल इत्थे बाबा कुलविंदर सिंह भी ने उन्हां दे नाल गलबात करदे हां बाबा जी जे गुरु ग्रंथ साहिब महाराज जी की बेअदबी नूं लैके जां दरबार साहब कुछ दिन पहलां घटना वापरदी है बेअदबी की कोशिश कर बेअदबी करन की कोशिश की जाती है तो उन्हूं लैके इस तरह की एक धिर बनी हुई है जिहड़ी लगातार दोषियों नूं सोधन की विरोध करती आ रही है किवें देखदे हो
देखो धीरा की गल तो भी जोड़ा हूँ पंथ है ना, जोड़ा पंथ का दुखी उन्हें तो दुखी रहना ना, क्योंकि हम अज तुम देखो किसानी संघर्ष किड्डा वड्डा जितया है, तो किसान ने मजदूर ने देखो जो खालसा पंथ आ, तुसी खालसा पंथ देखो किड्डी उच्ची शान रही आ, गुरु ग्रंथ साहब की छत्रशाह हेठ निशान साहब की गवाही हेठ असी पड़ाऊ पड़ाई काल तक साहब जाके समाप्ति की संघर्ष की। तो जिहड़ा पंथ दोखी, पंथ के दोखियां नूं तुहानूं पता भी मिर्चा तो लगनिया लगनिया है, भावें तुसी किसे पासे नूं ला लो, साढ़े दिल्ली भी पंथ के दोखी बड़े रहे आ, जिहड़े निशान साहब बारे भी गलत बोलते सी, गुरु ग्रंथ साहब का भी सत्कार नहीं सी करते, इत्थों तक कि गुरु ग्रंथ साहब नाल भी आने लई उन्होंने जरूरी नहीं समझिया, जिहड़े गुरु ग्रंथ साहब ने एक साल संघर्ष के गुरु ग्रंथ साहब का उत्थे प्रकाश रहा, जिहड़ा देखो किड्डी वड्डी गल सीगी, ओह तुसी उन्हां नूं की कहोगे। अज देखो तुसी पंजाब आ गए, सारे आ गए, साढ़े लीडर भी आ गए आ, इत्थे आ के की कढ़िया उन्होंने, कोई इधरली पार्टी च भज गया, कोई इधरली पार्टी च भज गया, कोई उधर भज गया, ये साड़ी कौम नूं सोचना सी, इहदा साड़े यूथ नूं पंजाब नूं, देखो जदों कोई संघर्ष खड़ा हुंदा है कोई ना कोई बदलाव आउंदा है, ठीक है। अज साडा देखो एक साल संघर्ष भी होया, 700 किसान भी शहीद कराया सी, ते कानून जरूर रद्द कराए आ, पर पंजाब नहीं फतेह कर सकिया सी, किड्डे वड्डी दुख की गल है अज साडी। देखो तुसीं ये नहीं लगता कि जदों जमीनां दी गल आउंदी सी, काले खेती बिल आए सी, तो एक तरह के नाल जिहड़ा सी सारा पंजाब सारा भारत दिल्ली दे बॉर्डरां ते जाके बैठ गया सी, पर अज गुरु ग्रंथ साहिब महाराज की बिर भी हुई है, किसी किसान लीडर का बयान नहीं आता, जिहड़े अपने आप नूं पंजाब हतैशी दसदे ने उन्हां दी कोई स्टेटमेंट नहीं आउंदी, किते ना किते दे उपर सवालिया चिन्ह नहीं लगते। देखो भी उही गल है, तुसीं जिवें साडे विदेश वाली संगत है ना, वह किन्ना गुरु ग्रंथ साहिब नूं प्यार करदे आ, किन्ने बयान भी देंदे गुरु ग्रंथ साहिब दे हक च, देखो दिल्ली भी खड़े, पूरा वर्ल्ड खड़ गया सी बाहरला, तो साढ़े पंजाब वाले देख लो तुसी, साड़िया होर टिके साड़िया संपर्दा ही नहीं बोलदी आ, संत समाज संपर्दावां कई साड़िया निहंग सिंह जथेबंदियां भी दसो असी इन्हां नूं की कहांगे, जे इन्हां असी इह कहने वी ते आर एस एस नाल चलदे पए आ, फिर इन्हां नूं इह हुंदा वी सानूं क्यों कहिंदे आ, पर नहीं, ये पंजाब है, गुरु ग्रंथ साहिब दा सत्कार दी हर बंदे नूं बोलना चाहिए है। देखो जिवें तुसी किसानी संघर्ष सीगा, तिन कानून वाली सारा पंजाब जाके कि हरियाणा पूरा भारत जाके उत्थे बार्डर ते ढुक गया, एक साल खराब किया, शहीद करवाए, अज ये गुरु ग्रंथ साहब की बेदबी का मुद्दा है, तो कोई सह नहीं कड़ता, देख लो कि संपर्दावादी जबाना के मूँह से चेपिया ला लेंगे, की समझांगे असी। इस सुनेहा की है स्रोतियां, स्रोतियां यही सुनेहा भी देखो असी तो यह कहने भी सानू पंजाब नू सांभण की लोड़ है, पंजाब के यूथ नू सांभण की लोड़ है। देखो अज जे साड़ियां संपर्दावां नहीं वड़िया वड़िया बोलदी, संत समाज नहीं बोलता, तुसीं संतां बारे गल कर ली, जिहड़ी ढंडरी वाले बारे देख लो, उन्होंने एक कुड़ी तो जरूर देगी जी, अद्धे अद्धे कपड़े पाँदी जो करती है, उन्होंने हजे तक यह नहीं दिखा भी साडा किन्ने किसान शहीद होए, साडा पंथ किधर नूं जा रहा है, कित्थे दे पंथ दीआं गल्लां करदे सी, अज पंथ तो बाहर जाके हुण किधर नूं तुर पए, हुण उन्होंने फिल्मी एक्टरियां दिखन लग गई, दसो की करेगा, साडा पंथ इसे काम लई रह गया, साडी दुनिया हजे तक नहीं देखती, साडे किसान लीडर देखो किधर नूं गए आ, इस करके सानू अज पंथ नूं बचाउण दी लोड़ है, पंजाब नूं बचाउण दी लोड़ है, जिते असी दिल्ली फतेह कीती सी, जे किते पंजाब फतेह कर दे पंजाब दा भला हुंदा, साडे कोल पानी नहीं पीण जोगा रहा, दसो फतेह किवें कीता जा सकदा जी, फतेह दी उही गल चलदी, जदों भी कोई संघर्ष चलदा सी दिल्ली च, किन्नी वार संघर्ष होए, जदों उहनां हजारे ने संघर्ष किया रामदेव ने, देखो एक उन्होंने बदला लिया पार्टी लियांदी ते दिल्ली भी फतेह कीती उन्होंने, पर कि ना कि वह लीडर के वालों कहा जाता है कि जिन्हें जिन्हों लोगों ने दिल्ली के उपर साथ दिता वो जड़ा कोई कांग्रेस दिया ट्रालिया च उतर के गया, जेडे किसान लीडर जोड़े उन्होंने रैलियां जाते तो कोई अकालिया के नाल संबंध रखता सी और कोई पक्का आम आदमी पार्टी का चेला सी, उन्हों का वर्कर सी, करके असी जो एक नवी पार्टी नहीं कायम कर सके, आने वाले समय के देखा जा सकता है, तो जे आने वाले समय के कोई पार्टी निकलती है तो लगता है कि पंजाब का भला हो सकता है, कोई पंजाब के भला करने वाले कोई लीडर नितर के मैदान में आ सकते। देखो हर चीज़ का टाइम होंगे, जे इन्ना कोई एडे संघर्ष के अच देखो दुनिया बदलाव चाहती सी, जे लीडर भावें चाहते सी, लीडर का जो सिस्टम होंगे ना वो तो एक वकाऊ पुणा उन्हों का, ठीक है, जो कोई पंजाब के यूथ नवा फ्रंट खड़ा कर फिरते उदो उन्होंने उन्हों का साथ नहीं दिता, हुण किसानी संघर्ष खत्म हो गया, हुण आ के आपस च लड़ पे भी, तुसीं उदों नहीं भला किया, तुसीं हुण ही इकट्ठे हो जाओ, जिन्ना कोई पंजाब का नवां यूथ भी असीं तो यह कहने भी सारे इकट्ठे हो गए कोई पंजाब का भला कर लैन, पंजाब बारे सोचन, हुण चिट्टे दे नाल किन्नियां किन्नियां मौतां हो रही साडियां, जे कैप्टन की सरकार आई आई किसे आधार ते सी, सोवां खाधे गुटका साहब ते भी असीं देखो जी पंजाब च चार हफ्ते च नशे ही खत्म कर देंगे,
नशा खत्म हो गया, बिल्कुल नहीं होया, वध गया। फिर उन्होंने ये भी कहा भी गुरु ग्रंथ साहब की बेदबी का ही सारा मुद्दा हल करांगे। साढ़े चार साल लंघे कुछ भी नहीं किया, हुण साडे चन्नी साहब लगे आ ते हुण टाइम थोड़ा रह गया, जे कर दें तो चलो बड़ी वधिया गल है उन्हां दी, ते उन्हां दा भी कोई सिस्टम नहीं चलन दा। दसो भी किहदे ते पंथ किहदे विश्वास करेगा, जे पंथ नूं कोई आस सी साडे लीडरां ने साथ नहीं दित्ता ते साडियां संपर्दावां ही पिछे हट गई है, कोई बोलदा ही नहीं गुरु ग्रंथ साहब बारे भी, पंथ दसो किहदे आस करेगा। इस करके असीं इह कहिंदे भी पंजाब दा भला होवे। बाकी असीं जिहड़ियां निहंग सिंह जथेबंदियां सिंघू बार्डर ते डट के बैठिया सी, किसानों का साथ दिता, मजदूरों का साथ दिता, असी हुण भी डट के गुरु ग्रंथ साहब के नाल खड़े हाँ। साढ़े तो गुरु ग्रंथ साहब लई वध के कोई चीज़ नहीं हैगी, भावें खालसा पंथ नूं जिवें दिल्ली सोधिया सीगा, हुण दरबार साहब भी सोधिया, बहुत वधिया गल, सानू कोई दुख नहीं। असी कहने भी बहुत वधिया किया, सानू गां निहंग सिंघां नूं कोई भी बेदबी करता फस गया, वाकई जिन्हें बेदबी की हुई असी बिल्कुल ही निहंग सिंघां ने माफ़ करना, बिल्कुल भी ना असी कल किया ना असी गां करना। जिन्हें बेदबी करनी वह अपना सोच के आवे। प्रोफेसर पूरन सिंह ने कहा सी पंजाब जिउंदा गुरां दे नां ते, जदों गुरां दे नाम दे उपर वसण वाले पंजाब दे विच इस तरीके दे नाल जागत जोत श्री गुरु ग्रंथ साहिब महाराज जी दीआं बिरबियां हुंदीआं ने, तां सुभाविक तौर ते जदों कोई सरकार सख्ती दे नाल कदम नहीं उठाउंदी और उन्हां दोषियों नूं बणदीआं होईआं सजावां नहीं दित्तीआं जांदीआं, तां सचमुच फिर सिख संगत खुद आप फैसले लैंदी है, चाहे बाद दे विच उन्हां फैसलों की जिहड़ियां पंथ विरोधी ताकतां नहीं जां सरकार दे नुमाइंदे है उन्हां दे वल्लों उन्हां फैसलों की निखेधी की जाती है। आने वाले समय दे विच भी इस तरह दीआं तमाम शख्सियतां दे नाल गलबात करके तुहाडे तक लै के हाज़र होवांगा। मैं रजिंदर सिंह सबरा, धन्नवाद। वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतेह।